पैसे के गुलाम बन गए हैं। पैसा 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 कुछ होता अल्लाह मेरे नबी को सबसे ज़्यादा देता। इंसानियत सबसे बड़ी चीज़ है, जिसको इंसानियत मिल गई वो सबसे बड़ा इंसान है। इंसान की कीमत अगर जेवर से है, अगर कपड़ों से है, अगर गाड़ियों से है, ज़मीनों से है, वो तो गधा है। इंसान कहाँ है? इंसान वो है जो अपने आप में पहचाना जाए।